सो फ्रेंड्स, ये देखिए आज एक एसी का कंप्लेन आया था, जो एसी कूल नहीं कर रहा बोल करके। जब आके चेक किया तो इसका सिर्फ फैन चल रहा था, कंप्रेसर जो है ये नहीं चल रहा था। उसके बाद जैसे खोल के देखा, इसका जो स्टार्टिंग का जो वायर है वो जल चुका है, ये जल चुका है। इसमें नया वो थिम्बल वाला पिन डालेंगे, डालने के बाद इसको लगाएंगे, उसका टेस्ट करेंगे। ज़्यादातर क्या होता है ना फ्रेंड्स, ये R22 जो गैस वाला जो ये होता है ना, आउटर जो होता है ना, इसमें ज़्यादातर यही प्रॉब्लम आता है, वायर जलने का। जो कनेक्शन जो करते हैं हम लोग, यही ज़्यादातर यही जलता है, यही वायर। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग अगर मतलब ज़्यादा मतलब जो काम कर रहे हो, अगर कंप्रेसर नहीं चल रहा है, ठीक है, आप लोग कैपेसिटर भी चेक कर लिया, कैपेसिटर सब कुछ सही रह रहा है, तो एक बार आप लोग कंप्रेसर का जो कनेक्शन